Hello friends, welcome back to my channel Learn Easy. Today we will study certain important concepts of geometry, types of quadrilateral. In this video today we will learn about various properties of different types of quadrilaterals, how to calculate their area, and we will certainly solve certain questions. Agar friends aapko meri video achhi lage to please ise like kare and share kare apne friends ke saath. And if you haven't yet subscribed my channel, please don't forget to subscribe my channel. चलिए start करते हैं. आज हम अपना पहला topic quadrilateral. What is quadrilateral? Quadrilateral कोई भी closed figure जिसकी four sides है. Quadrilateral word derive हुआ है quad. Quad मतलब four. तो a quadrilateral is a polygon which exactly has four sides. अब आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने कुछ क्वाड्रिलेटरल्स की पिक्चर्स लगाई हैं, जैसे रेक्टेंगल, स्क्वायर, रोम्बस, डायमंड, ट्रेपेजॉइड, पैरेललोग्राम. तो आज हम इन्हीं क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में पढ़ेंगे कि हाउ डू वी आइडेंटिफाई कि विच वन इज अ रेक्टेंगल, विच वन इज अ स्क्वायर, विच इज अ ट्रेपेजॉइड एंड विच वन इज द रोम्बस. सिमिलरली वी विल ऑल्सो स्टडी अबाउट देयर एरियाज. ओके, so let's begin. Before I begin, I want to ask one question, that what do all quadrilaterals have in common? On the screen you can see I have drawn certain pictures, and there is a red line which is dividing each quadrilateral into two halves, right? So what do you understand in common? Okay, tell me. Okay, so in this picture we can see that this line is dividing each quadrilateral into two equal halves. That means that this line can be, we can call this line as a line of symmetry. Line of symmetry is a line which divides any quadrilateral into two equal halves. For example, agar hum first figure mein dekhte hain to kya isme ek hi line symmetry ki ban sakti hai, ya can is are there any more ways in which we can divide this quadrilateral into other two halves? ओके, सो यही हम आगे अभी अपने टॉपिक को लेके चलेंगे. सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल, दैट इज ट्रेपीजियम. अ ट्रेपीजियम इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच वन पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल, इज कॉल्ड एज ट्रेपीजियम. अब आप देख सकते हैं फर्स्ट पिक्चर द रेड वन, कैन यू सी द ऑपोजिट साइड्स, ऑपोजिट साइड्स एज पैरेलल? यस. And these two sides are not parallel. Thus, we can say that this figure is a trapezium. If I move to this dark blue quadrilateral, I can see that first and the second are parallel. Yes, that is, they are not intersecting at any point. Whereas, if I talk about the second and third and fourth, I can say that these are not parallel. So, I can call this as a trapezium, right? Now, how do we calculate the area of a trapezium? जब भी हमें एरिया कैलकुलेट करना होता है किसी ट्रेपीजियम का, हमारे पास उसके लिए फॉर्मूला है हाफ इंटू हाइट इंटू ए प्लस बी. अब ये ए प्लस बी होता क्या है? ए हम शॉर्ट बेस, बी लॉन्ग बेस. इसको हम ऑल्सो वी कैन कॉल इट एज लेंथ ऑफ पैरेलल साइड्स. इसका मतलब है हाफ ये हमारी हाइट होती है, राइट? ए हमारा शॉर्ट बेस है और बी हमारा बड़ा बेस है. सो दैट मीन्स हाफ इंटू बेस इंटू सम ऑफ द नॉन पैरेलल साइड्स. ओके, अब नाउ व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रेपीजियम? इफ यू हैव लार्ज नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स इन फ्रंट ऑफ यू, हाउ विल यू रिकॉग्नाइज दैट व्हिच वन इज अ ट्रेपीजियम? देखते हैं. तो पहला ट्रेपीजियम के लिए सबसे पहला पॉइंट होना चाहिए कि वो क्वाड्रिलेटरल है, मतलब फोर साइड है, 1 2 3 4. ओके, अ पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स होना चाहिए, मतलब इन चारों में से कोई भी एक साइड पैरेलल होनी चाहिए. तो हमारे पास एक साइड पैरेलल है. अगर हमारे पास साइड्स पैरेलल हैं और हमारी फोर साइड्स हैं, वी कैन कॉल दिस एज अ ट्रेपीजियम. अंडरस्टूड? ओके, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वाड्रिलेटरल टाइप की तरफ, जो है पैरेललोग्राम. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे हमारे को और भी क्वाड्रिलेटरल्स मिलते हैं, कुछ स्पेशल केसेस बनते हैं जिसके बारे में हम इस वीडियो में भी पढ़ेंगे, राइट? ओके, नाउ व्हाट इज अ पैरेललोग्राम? अ क्वाड्रिलेटरल
with both pair of opposite sides are parallel is called as parallelogram. Right? Agar both sides parallel hain, that means hamare paas equal opposite angles bhi hain. Right? Opposite angles are equal. Now, if I want to calculate the area of a parallelogram, I will say that is into base into height, or I can say length into height. Right? Okay. अभी मैंने आपको एक्सप्लेन करा एरिया बेस इनटू हाइट. बेस हमको गिवन होता है, हाइट हमको पैरेललोग्राम में गिवन है. वी कैन मल्टीप्लाई बोथ ऑफ देम एंड कैलकुलेट द एरिया ऑफ द गिवन पैरेललोग्राम. राइट? फॉर एग्जांपल, अगर आपका बेस है 5 एंड यू हैव द हाइट एज 10, सो दैट इज 5 इनटू 10 इज 50. एरिया इज 50 स्क्वायर यूनिट्स. माइंड यू ऑल दैट प्लीज रिमेंबर, एरिया इज ऑलवेज डिटरमाइंड इन स्क्वायर यूनिट्स. So we will call this as area is equal to base into height square units. Okay, if it is centimeter, it will become centimeter square. If it is a meter, it becomes meter square, and so on. Okay, now a parallelogram, a plane figure with two pair of parallel opposite sides, ये तो मैंने आपको बताई थी. अब इसी से हम family of parallelogram study करेंगे. हमारे पास तीन family of parallelogram में तीन members हैं, जिसको हम कह सकते हैं कि ये हमेशा ही हमेशा पैरेललोग्राम होंगे. राइट? क्यों कहते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, और इनको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो को में बताऊंगी. राइट? नाउ पहला मेंबर है फैमिली ऑफ पैरेललोग्राम में रॉम्बस, सेकेंड इज रेक्टेंगल, थर्ड इज स्क्वायर. क्यों? क्योंकि इसके ऑपोजिट पेयर्स पैरेलल हैं, एंड वी हैव टू पेयर्स, नॉट ओनली वन पेयर हमेशा ट्रेपेजियम में होता है, टू पेयर्स हमेशा पैरेललोग्राम में होते हैं. ओके फ्रेंड्स? ओके, अगर हमको प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम पढ़नी है, फॉर एग्जांपल आपको ऑन द स्क्रीन यू कैन सी आई हैव गिवन यू वन फिगर रिप्रेजेंटिंग द पैरेललोग्राम एज एक्स वाई डब्ल्यू एक्स वाई जेड. राइट? ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल, दैट मींस डब्ल्यू एक्स इज पैरेलल टू वाई जेड, वाई जेड इज वाई एक्स इज पैरेलल टू डब्ल्यू जेड. ओके, ऑपोजिट साइड्स आर कॉन्करेंट. कॉन्करेंट मींस इक्वल इन लेंथ. इजी. ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर. ऑब्वियसली एंगल x इज इक्वल टू एंगल z, एंगल w इज इक्वल टू एंगल y. राइट? एंड बिफोर आई मूव अहेड, लेट मी टेल यू वन थिंग, दैट एरिया सॉरी द सम ऑफ ऑल द एंगल्स ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल इज ऑलवेज 360 डिग्री. ओके, नाउ since all the angles are 360 degree, can we say that any two pairs of angles will be 180 degree? Right? That is, any two adjacent angles add up to 180 degree, then I can say 180 plus 180 will give me 360 degree, angle of sum of the angles of quadrilateral. Okay, now before friends I move ahead with the next type of quadrilateral, agar aapne mere learn easy channel ko akrishi agarwal ke naam se abhi tak subscribe nahi kara hai to please mere channel ko subscribe kare, and meri video agar aapko achhi lag rahi hai to please like kare and share kare apne friends ke sath, so that main aur aapko achhi videos send kar saku aur aap aur dhang se padhai kar sake. Okay, ab hum baat karte hain rectangle ki. A rectangle, a parallelogram with each angle as a right angle is called as a rectangle. Rectangle में सारे angles right angles होते हैं. Diagonals are congruent. Congruent मतलब they are same in length. That is equal in length. Okay. Now if हम बात करें how to calculate the area of a rectangle. Area of a rectangle कैसे निकालते हैं? Length इंटू ब्रेथ. राइट? बी इंटू एच की जगह हम बी इंटू एल भी कह सकते हैं. एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आपके पास बेस है 12 मीटर्स एंड हाइट इज 7 मीटर्स. राइट? द एरिया इज इक्वल टू 12 इंटू 7 विच विल गिव मी 84. एंड आई टोल्ड यू द यूनिट्स, ऑलवेज फॉर द एरिया वी हैव स्क्वायर यूनिट्स. हियर द यूनिट्स आर मीटर स्क्वायर. सो एरिया ऑफ द गिवन रेक्टेंगल इज 84 मीटर स्क्वायर. ओके, आगे बढ़ते हैं हम प्रॉपर्टीज ऑफ रेक्टेंगल की तरफ. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? क्योंकि एग्जाम में जब आपके आती है तो या तो आपको लिखना होता है एनी टू प्रॉपर्टीज ऑफ द गिवन फिगर, पहले आप उसको आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद आप उसकी प्रॉपर्टीज लिख पाएंगे. क्योंकि बहुत बच्चे गलती करते हैं कि रेक्टेंगल और पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो प्लीज ऐसे कंफ्यूज मत होइए. हर क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टीज को ध्यान से समझें और उनको ध्यान से पढ़कर लिखें. राइट? ओके,
प्रॉपर्टीज ऑफ रेक्टेंगल. एवरी एंगल इज अ राइट एंगल, ये तो मैंने आपको अभी सबसे पहले ही बताया था रेक्टेंगल के इंट्रोडक्शन में. ऑपोजिट साइज आर कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट मतलब सेम इन लेंथ, जब वो पैरेलल है तो वो सेम भी होंगी, राइट. डायगोनल्स ऑफ रेक्टेंगल आर कॉन्ग्रुएंट, अगेन डायगोनल्स भी कितने होते हैं, इक्वल होते हैं लेंथ में. डायगोनल्स ऑफ द रेक्टेंगल बाइसेक्ट ईच अदर, नाउ ये नया एक टर्म आया है आपके पास, बाइसेक्ट ईच अदर. बाइसेक्ट मतलब ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, दैट मीन्स अगर BC एक डायगोनल है तो BO इज इक्वल टू OC, अगर AD एक डायगोनल है तो AO इज इक्वल टू OD, राइट, क्लियर. ओके, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल की तरफ, दैट इज स्क्वायर. आप सबको पता है स्क्वायर, जिसने भी ज्योमेट्री पढ़ना स्टार्ट करा होता है सबसे पहले उसको स्क्वायर पढ़ाया जाता है. स्क्वायर सबसे आसान है, सारी साइड लेंथ इक्वल होती है, एंगल इक्वल होते हैं, पैरेलल लाइंस के दो सेट होते हैं. तो ध्यान रखिए पैरेललोग्राम में भी दो सेट होते हैं और पैरेलल और स्क्वायर में भी दो पैरेलल सेट्स होते हैं, राइट. एंड इसमें फोर लाइंस ऑफ सिमेट्री होती है. अब आपको मैंने अभी सबसे पहले जब क्वाड्रिलेटरल की वीडियो स्टार्ट करी थी, मैंने आपको कुछ क्वाड्रिलेटरल्स दिखाए थे और आपको कहा था कि बताइए जो लाइंस ऑफ सिमेट्री है कितनी है. तो हमेशा ध्यान रखें, जब भी जितनी साइड्स होती हैं क्वाड्रिलेटरल की उतनी लाइंस ऑफ सिमेट्री होती है. जब स्क्वायर में फोर साइड्स हैं तो हम कहेंगे फोर लाइंस ऑफ सिमेट्री, राइट. हर लाइन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है स्क्वायर को, टू इक्वल हाफ्स में, राइट. ओके, एरिया ऑफ स्क्वायर हमेशा क्या होगा, दो साइड को मल्टीप्लाई करेंगे. यहाँ पे दोनों साइड सेम है तो हम कहेंगे साइड होल स्क्वायर. एग्जाम्पल देखते हैं, एक स्क्वायर है उसकी साइड है 7 meters, राइट. तो 7 into 7 is 49, अगेन इट इज 7 into 7 is 49 मीटर स्क्वायर, राइट. ओके, अगर ये 4 into 4 होता, 4 is 16 सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके. अब हम नेक्स्ट एक और एग्जांपल लेते हैं, ये थोड़ा अच्छा एग्जांपल है. एरिया ऑफ द स्क्वायर विद द साइड ऑफ लेंथ ऑफ 12 सेंटीमीटर, राइट. स्क्वायर है 12 सेंटीमीटर उसकी साइड है, तो हमने क्या करा, 12 into 12 सेंटीमीटर स्क्वायर. अगर आपने सेंटीमीटर लिखा तो आपका आंसर बिल्कुल गलत हो जाएगा, वो बिकॉज इट इज नॉट एरिया. एरिया इज ऑलवेज एक्सप्रेस इन स्क्वायर यूनिट्स, ओके. ओके, अब हम बात करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ स्क्वायर के बारे में. अ स्क्वायर इज अ पैरेललोग्राम, अ रेक्टेंगल एंड अ रोम्बस. इट ऑल हैज ऑल दीज कैरेक्टरिस्टिक्स. क्यों मैंने स्क्वायर को पैरेललोग्राम बोला, क्योंकि पैरेललोग्राम में भी दो सेट्स होते हैं पैरेलल लाइंस के और स्क्वायर में भी दो सेट्स होते हैं पैरेलल लाइंस के. सिमिलरली रेक्टेंगल में, अभी हम रोम्बस पढ़ेंगे तो आप रोम्बस के बारे में भी बता पाएंगे. इट हैज फोर कॉन्ग्रुएंट साइड्स. फोर कॉन्ग्रुएंट साइड्स मतलब सेम लेंथ की चारों साइड्स हैं, ऑब्वियसली स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती हैं. फोर राइट एंगल्स, ऐसी रेक्टेंगल में भी फोर राइट एंगल्स थे, लेकिन रेक्टेंगल में सारी साइड्स इक्वल नहीं होती हैं, स्क्वायर में सारी साइड्स इक्वल होती हैं. नाउ द डायगोनल ऑफ द स्क्वायर बाइसेक्ट ईच अदर, कॉन्ग्रुएंट परपेंडिकुलर बाइसेक्ट ऑपोजिट एंगल्स. ऑपोजिट एंगल्स को भी बाइसेक्ट करता है, ओके. ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे. मैंने दो एग्जांपल लिए हैं आपको बताने के लिए कि क्या फर्क है स्क्वायर और रेक्टेंगल में, कैसे दोनों के एरिया में डिफरेंस है. देखिए फर्स्ट में एरिया क्या है ऑफ स्क्वायर, साइड स्क्वायर मैंने आपको बताया, और एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, बेस इनटू हाइट, और यू कैन से लेंथ इनटू हाइट, राइट, और लेंथ इनटू ब्रेथ आल्सो यू कैन से. पहले वाले में लिया है हमने एग्जांपल कि साइड अगर 6 है तो 6 6 36 36 स्क्वायर यूनिट्स बन गया. अगर हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल की बात करते हैं, एक साइड 12 है दूसरी साइड 5 है, 12 5 60 स्क्वायर यूनिट्स. तो आप देखिए कि रेक्टेंगल में साइड्स इक्वल नहीं है, स्क्वायर में साइड्स इक्वल है, अकॉर्डिंगली हमारे फॉर्मूले पे इम्पैक्ट आता है. ओके, अब हम बात करते हैं रोम्बस की. अ रोम्बस इज अ क्वाड्रिलेटरल विद अ पेयर ऑफ एडजेसेंट साइड्स आर इक्वल इज कॉल्ड एज अ रोम्बस, राइट. ऑपोजिट साइड रोम्बस की इक्वल होती है. रोम्बस के दोनों डायगोनल्स को हमने लेबल करा है D1, D2. D1 इज डायगोनल 1, D2 इज डायगोनल 2. बात करते हैं रोम्बस के बारे में आगे. अगर हमें एरिया ऑफ रोम्बस निकालना है, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है एरिया ऑफ रोम्बस निकालने का. एरिया ऑफ रोम्बस होता है हाफ इंटू डायगोनल 1 इंटू डायगोनल 2, दैट इज हाफ इंटू D1 इंटू D2, राइट. एग्जांपल में देखिए, फर्स्ट डायगोनल की लेंथ है 3 सेंटीमीटर, सेकंड डायगोनल की लेंथ है 6 सेंटीमीटर, राइट.
3 6 are 18, 18 divided by 2 is 9. So 9 centimeter square is the area of the rhombus given to you in the figure. Okay, chalte rhombus ki properties ki taraf. All four sides are equal in length, aisa square mein bhi hota hai. All internal angles are equal to 90 degree, aisa phir se square mein hota hai. Opposite sides are parallel. Again, remember, parallelogram, rectangle, square, sab mein parallel sides opposite equal hoti hai. The diagonals cross at their midpoints. ये एक property different है rhombus की. To distinguish between rhombus and square. अब the diagonals are perpendicular. ये second property है जो distinguish करती है आपको square and rhombus के बीच में. ठीक है friends? तो आपको ये वीडियो से आपको टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल समझ आए हैं. अब हम कुछ एक स्पेशल केस करते हैं जो अभी मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि पैरेललोग्राम, पैरेलल लाइंस, टू पेयर्स पैरेलल लाइंस, रोम्बस, स्क्वायर, रेक्टेंगल. तो मैं आपको यहाँ पे स्पेशल केस क्लियर कर देती हूँ. ऑल रेक्टेंगल्स, ऑल स्क्वायर्स एंड ऑल रोम्बसेस आर स्पेशल टाइप्स ऑफ पैरेललोग्राम. ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है मोस्ट टाइम्स. ये हाईएस्ट वेटेड क्वेश्चन होता है. आपसे पूछते हैं रीजन पूछेगा कि व्हाई ऑल रेक्टेंगल्स आर पैरेललोग्राम्स और व्हाई ऑल स्क्वायर्स आर पैरेललोग्राम्स और व्हाई रोम्बसेस ऑल रोम्बसेस आर पैरेललोग्राम्स. तो समझते हैं इसके रीजन को. क्योंकि इन तीनों में प्रॉपर्टीज होती है पैरेललोग्राम की. पहली प्रॉपर्टी है ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल. सेकंड, ऑपोजिट साइड्स कॉन्ग्रुएंट. थर्ड, ऑपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट. कॉन्ग्रुएंट मतलब सेम, भूलना नहीं. कंसेक्यूटिव एंगल्स आर सप्लीमेंट्री. सप्लीमेंट्री मतलब सेम साइड एंगल जो होंगे, एडजेसेंट एंगल्स होंगे, वो सप्लीमेंट्री मतलब 180 डिग्री उसका मेजर होगा. एंड डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर. बाइसेक्ट मतलब जब वो बाइसेक्ट करेंगे तो वो टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करेंगे. तो ये तीनों प्रॉपर्टीज हम, ये तीनों चारों पांचों प्रॉपर्टीज हमें पैरेललोग्राम की रेक्टेंगल, स्क्वायर एंड रोम्बस में देखने को मिलती है. तो फ्रेंड्स, आपको क्लियर हुआ मेरा स्पेशल केस जो मैंने आपको बताया कि व्हाई ऑल रेक्टेंगल, स्क्वायर्स एंड रोम्बसेस आर कॉल्ड एज पैरेललोग्राम. ठीक है, इन पॉइंट्स को ध्यान रखें, आपको क्वेश्चंस आंसर करने में इजी हो जाएगा. बहुत बार बच्चे इसमें कंफ्यूज भी हो जाते हैं. ओके, अगर हम बढ़ते हैं, हमने कंक्लूड करा है स्क्वायर, रेक्टेंगल, रोम्बस, पैरेललोग्राम, ट्रेपेजियम. अच्छा, एक काइट हमारा रह गया था. काइट क्या है? टू सेट्स ऑफ इक्वल लेंथ एंड वन पेयर ऑफ ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल. ये थोड़ा डिफरेंट केस है, इसको आप सिर्फ ये समझ लीजिए काइट होती क्या है. राइट, ओके फ्रेंड्स, जब आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें. बिफोर आई एंड दिस वीडियो टुडे, मैं आपके लिए ट्रू फॉल्स का एक सेट लाई हूँ क्वेश्चन का. देखते हैं क्या. ऑल क्वाड्रिलेटरल्स हैव एटलीस्ट वन लाइन ऑफ सिमेट्री. बिल्कुल गलत, क्योंकि मैंने क्या बताया था, जितनी साइड होगी क्वाड्रिलेटरल की उतनी लाइन ऑफ सिमेट्री होगी. तो ऑल क्वाड्रिलेटरल्स हैव एटलीस्ट वन लाइन ऑफ सिमेट्री, ध्यान रखें. ऑल क्वाड्रिलेटरल्स हैव एटलीस्ट वन पेयर ऑफ मैचिंग एंगल्स, गलत है. एटलीस्ट वन पेयर क्यों होता है? किसी किसी का कोई भी इक्वल नहीं होता. ट्रेपेजियम में कोई जरूरी नहीं है इक्वल होना. ठीक है, ट्रेपेजियम्स हैव ओनली वन पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स, ट्रू. ऑपोजिट साइड्स मैंने बताया था आपको, उनमें से एक पैरेलल पेयर होना चाहिए. फोर्थ क्वेश्चन, अ स्क्वायर कुड ऑल्सो बी क्लासिफाइड एज रेक्टेंगल, बताइए. देखिए, इसमें क्या होता है कि आप ध्यान रखें, जो भी रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज है क्या वो स्क्वायर में सेटिस्फाई हो रही है, तभी ये ट्रू हो गया. राइट, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, ऑल शेप्स विद फोर राइट एंगल्स हैव टू लाइंस ऑफ सिमेट्री, गलत. फोर राइट एंगल्स मतलब फोर साइड्स हैं, तो उनके पास टू लाइंस ऑफ सिमेट्री की जगह कितनी लाइंस होंगी? फोर लाइंस ऑफ सिमेट्री. द डायगोनल्स ऑफ रेक्टेंगल आर ऑलवेज द सेम लेंथ, कभी भी हमेशा जो भी रेक्टेंगल होगा डायगनल्स की हमेशा लेंथ सेम होती है. ओनली इन केस ऑफ रोम्बस वी हैव डिफरेंट लेंथ ऑफ डायगनल्स एंड मे बी इफ दे हैव सेम लेंथ ऑफ डायगनल्स वी कैन अगेन मेक इट अ स्पेशल केस. ओके फ्रेंड्स, चलिए आज के लिए बस इतना ही. टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल, अगेन अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करके जाएं इस वीडियो को और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को. अब हम नेक्स्ट टाइम जब हम पढ़ेंगे, हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे एंड हम ज्योमेट्री के टॉपिक को हम फॉरवर्ड लेके चलेंगे. ओके, थैंक यू फ्रेंड्स. ओके, बाय बाय.